इस वीडियो में हम आपको खांसी ठीक करने का देसी इलाज बताएंगे, वो भी बिल्कुल सरल तरीके से। और आज से पहले आपने ऐसा इलाज कभी नहीं देखा। करने के लिए देसी इलाज के लिए मैंने ये 5 अंडे लिए हैं देसी, 1 गिलास भर के पानी लिया, काली मिर्च, नमक और ये हल्दी लिए। सबसे पहले मैं पानी कुकर में डालूंगी और ये 5 जो अंडे हैं उनको बॉईल करूंगी। मैं 2 से 3 सीटी लूँगी ताकि ये अंडे अच्छे से बॉईल हो जाए, अच्छे से बॉईल हो जाएंगे। मैं गैस ऑन कर दिया है कि हमारे अंडे बहुत अच्छे से बॉईल हो गए। ये बॉईल हो गए। अब मैं इसको पानी निकाल दूंगी और ठंडा पानी डाल दूंगी ताकि जल्दी से, देखिए इस तरह से ये अंडे की छिलके उतारने, ये देखिए इस तरह से उचक जाएंगे। मैं फटाफट इनको छील दूंगी अभी। देखिए ये हमारे अंडे मैंने पूरे छील दिए हैं अच्छे से। अब मैं ना ये काली मिर्च अच्छे से कूट डालूंगी। दरदरी कूटनी है काली मिर्च को। देखिए हमारी काली मिर्च बहुत अच्छे से कूट ली है। मैं इसको एक कटोरी में निकाल दूंगी। ये देखिए ये अच्छे से कूट ली गई है। अब मैं ये अंडे लूँगी और इनके 2-2 टुकड़े करूँगी। इस तरह से टुकड़े करना है। ये देखिए इस तरह से मैं इन सब अंडों के टुकड़े कर दूँगी इस तरह से। देखिए अंडे के मैंने अच्छे से टुकड़े कर दिए हैं। अब इनमें थोड़ा थोड़ा नमक डालेंगे इस तरह से, ज़्यादा नमक नहीं डालना है। चक्कू की सहायता से मैं थोड़ा थोड़ा नमक डालूँगी इन सब पे, और फिर थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालूँगी इस तरह से। थोड़ा थोड़ा ही डालना है हल्दी पाउडर भी। हल्दी हमारे शरीर के लिए औषधि है जो हमारे खांसी को अच्छे से मिटाएगी। और ये काली मिर्च का पाउडर वो भी मैं थोड़ा थोड़ा ही डालूँगी इस तरह से। ये देखिए इस तरह से आपको थोड़ा थोड़ा ही डालना है, दरदरी पिसी हुई। ये तैयार है हमारे अंडे उबले हुए देसी। और रात को सोते समय इसको खाना है। खा के 1-2 घंटे तक पानी नहीं पिएंगे आप और फिर सो जाएंगे तो ये आपकी खांसी 3 दिन में बहुत अच्छे से ठीक हो जाएगी। खांसी सर्दी सबके लिए लाभदायक है ये अंडे देसी। धन्यवाद।